हाय, माय नेम इज़ हिरेन। मैं सूरत बारडोली से हूँ और मुझे स्लीप एपनिया का इश्यू था। 4 साल से हमने टेस्ट करवाए थे। इट्स कॉल्ड सीवियर स्लीप एपनिया। वहीं पे सूरत में हमने किसी डॉक्टर से कंसल्ट किया तो उन्होंने हमने सीपैप हमें सजेस्ट किया था। हमने अच्छे से अच्छा सीपैप परचेज़ करके सीपैप यूज़ करना शुरू किया। पर जब भी सीपैप लेता तो स्लीप अनकंफर्टेबल हो जाती थी, बहुत प्रेशर आता था और आफ्टर 4 साल के बाद भी रिजल्ट वैसे का वैसा ही रहा। फिर फाइनली वी लुक फॉर द ऑपरेशंस और लकीली वी गॉट रेफर्ड फ्रॉम डॉक्टर पिनेश सूर्थी टू डॉक्टर विकास अग्रवाल स्पेशलिटी हॉस्पिटल ईएनटी, जहाँ पे मेरा थ्रोट और नोज का ऑपरेशन हुआ। काफ़ी अच्छी केयर की दी गई और उसके बाद जब ऑपरेशन के 1 हफ्ते बाद ही मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं बहुत अच्छा फ्रेश फील कर रहा हूँ। रात को पूरे 8-9 घंटे बड़े आराम से नींद आ जाती है। जो स्नोरिंग का इश्यू था वो भी काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो गया, अप टू 90%। और अभी काफ़ी यंग फील कर रहा हूँ। जैसे पहले मैं बातें करते करते सो जाता था, अब नहीं हो रहा है। अभी काफ़ी अच्छा फील कर रहा हूँ। तो मेरे ख्याल से सीपैप से ये ऑप्शन जो है काफ़ी बढ़िया है। हेलो, मेरा नाम जागृति पटेल है। मेरा हस्बैंड को स्नोरिंग का बहुत प्रॉब्लम था, रात को सोने नहीं देते थे। तो अभी जब ऑपरेशन किया तो बहुत अच्छी से नींद आ रही है उसको। 10% ही अभी स्नोरिंग आ रहा है, 90% उसको कम हो गया है। और झटके से जो उठ रहे थे वो उठ नहीं रहे रात को। झटके बिल्कुल नहीं आ रहे? झटके बहुत बिल्कुल नहीं आ रहे। और पूरी रात को एक स्ट्रेच में सो पा रहे हैं? हाँ, पूरी रात सो पा रहे वो।